बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सक्सेसफुल गोट फार्मिंग की एक नई वीडियो के साथ मैं मान हुसैन आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। इंशाल्लाह आज की वीडियो में मैं आपको टॉप क्वालिटी का शौक कराऊंगा जो बीतल बकरियां हैं ओरिजिनल, और बच्चे भी दिखाऊंगा आपको, तैयार पट्ठे भी दिखाऊंगा, फर्स्ट टाइमर सेकंड टाइमर इंशाल्लाह से ब्रीडर बच्चा भी दिखाऊंगा। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, और वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन को दबाइएगा ताकि लेटेस्ट वीडियो पहुंचे तक सबसे पहले। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं ब्रीडर बच्चे के साथ। ये देखें जी माशाल्लाह, ये चौधरी रमज़ान है, उनका ब्रीडर बच्चा है। ज़रा कानों की लेंथ देखें और इसकी स्पेशल चीज़ इसके जोड़ चेक करें आप। देखें माशाल्लाह से बड़े मज़बूत जोड़ हैं, फ्रेम बड़ा मज़बूत है। ये देखें बच्चा खुद भी माशाल्लाह, चेहरा वगैरह कितने महीने का तकरीबन 10-11 माह का बच्चा है, अभी तो खीरा है बिल्कुल। और माशाल्लाह से आप कानों की लेंथ वगैरह चेक करें, सींग की बनावट देखें, ऊंचा माथे के अंदर ना निकालेगा भी तो बनाएगा। देखें ये कानों की लेंथ देखें और बच्चे को खुद भी देखें माशाल्लाह से, बड़ा हुस्न अल्लाह ताला ने लगाया है। अंदर कोई ब्रीड भी लगी है या कोई नहीं? अच्छा, अब क्रॉस करवाएंगे इनसे माशाल्लाह से। देखें, अब देखें माथा, जरा चेहरा देखें, स्ट्रक्चर देखें, खूबसूरत बच्चा है, हर लिहाज से पूरा है माशाल्लाह। अभी आपको बाकी शौक भी करवाते हैं, बच्चे भी दिखाते हैं आपको। ये जनाब इनकी जो पट है, तुलसी नाम रखा हुआ है माशाल्लाह से, और कान वगैरह आपके सामने है, मोरनी की तरह है माशाल्लाह से। स्ट्रक्चर चेक करें, दुम वगैरह कितनी हाइट होनी है तकरीबन? 40-45 मुँह की है अच्छा, 6 दांत है मुंह से, और माशाल्लाह से 40 हाइट की पट है। ये 40 प्लस हाइट की है, बड़ी बकरी है, बड़ा स्ट्रक्चर है माशाल्लाह। देखे ज़रा ये जनाब माशाल्लाह से, शौक आप करें, ये बड़ी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पट है माशाल्लाह से। एक सुबह सुई हुई है और अब दूसरी दफ़ा इसने क्रॉस होनी है। अभी आपको और भी शौक कराते हैं, अंदर भी बकरियां खड़ी हैं, बच्चे भी खड़े हैं अभी। ये जनाब देखें माशाल्लाह से, जो आपको शुरू में दिखाई है, इसकी ना उठती बैठती था कहीं पूंछ पाँव के नीचे आई है, लेकिन पट बड़ी नवाब। ये भी एक सौ सुई हुई है। ये पहले मैंने वीडियो बनाई थी, उस वक्त ये फर्स्ट टाइमर तैयार थी पट्टे, अब ये एक सुबह सू चुकी है माशाल्लाह से। पट नवाब है, 37-38 हाइट की पट है, बड़ी पट है माशाल्लाह। अभी आपको और भी शौक करवाते हैं पट्ठों का। ये पट जनाब खालिद भाई के घर की है, ये खालिद भाई की जो ऊंचे माथे वाली पट है उसकी पट है ये माशाल्लाह से, और ये खुद भी ऊंचे माथे के अंदर है। कितनी हाइट होनी है खालिद भाई की? 37-38, हाँ तकरीबन इतनी हाइट है। अभी 4 दांत है मुँह से माशाल्लाह से, और एक दफ़ा डिलीवर किया इसने, फीमेल और मेल। अभी इस सूबे में बकरी तैयार होगी माशाल्लाह। ज़रा इसकी आप एक्सेप्शनल चीज़ें देखें, माथा देखें आप इसका माशाल्लाह, बड़ी लंबी पट है ये माशाल्लाह से। नीचे से देखें आप, पट की वेल चेक करें, लेंथ बकरी के पास, और हाइट और लेंथ, मुंह से जवान है, और नीचे से चेक करें माशाल्लाह से, बहुत खूबसूरत हन लगे हुए। एंड थले की है 2 फीमेल है, छड़ दो, 2 फीमेल है इसके नीचे। ज़रा आप हाइट लेंथ चेक करें पट की, और माशाल्लाह से लेली लेला मेल फीमेल है इसके नीचे। ये वाली पट देखें माशाल्लाह से। थोड़ा सा शौक है घर के अंदर किया हुआ, लेकिन शौक जो है वो टॉप लेवल का है माशाल्लाह से। ये देखें, थोड़ा सा शौक है बस, बिल्कुल। ये भी पट देखें आप, ये देखें माशाल्लाह से, नीचे से भी देखें,
नीचे से भी देखें और पट को ऊपर से भी देखें माशाल्लाह। इंदे थले की है एक की एक मेल है इसके नीचे माशाल्लाह। ये इनकी पुरानी बकरियां और ये नहीं है, थोड़ा शौक है, अच्छा किया हुआ है। ये देखें माशाल्लाह से। पट की हाइट चेक करें, पट की लेंथ चेक करें। अभी ये थोड़ा सा पक्की हो गई है और माशाल्लाह से है बड़ी बकरी। अब एक मैं पट्टे चेक कराता हूँ 2-4। ये भी देखें माशाल्लाह से। थोड़ा शौक है लेकिन बहुत अच्छा शौक है माशाल्लाह से। ये रमज़ान भाई का शौक है, ये खड़े हैं और डेरेदारी है इनकी। बाहर मैं आपको ना 1-2 पट्टे चेक करवाता हूँ, बड़ी हसीन पट्टे हैं। कोई इतना बड़ा बाड़ा नहीं बनाया। देखें ये जनाब थोड़ी सी जगह ये सर्दी के लिए है और ये बैठने के लिए है। बाहर जो है ना सिर्फ ये मतलब कि गाय भैंसों के लिए, ये जो बड़ी बकरी इनको बाहर निकाला हुआ है। ये इनकी घर की पट है, ये खालिद भाई के बड़े बकरे की पट है माशाल्लाह। और एक ये पट है, ये भी माशाल्लाह से खूबसूरत पट है माशाल्लाह से। अभी आपको बच्चों वाले पोर्शन में लिए चलता हूँ, आपको बच्चे दिखाता हूँ। बच्चे जो है वो माशाल्लाह से खूबसूरत हैं। ये देखें माशाल्लाह, आप ज़रा इस पट को देखें, इसके देखें माशाल्लाह, एक से बढ़कर एक चीज़ है। सारे अपने ये खालिद भाई के घर के वो बकरे की ब्रीड है ये सारी। कानों की लेंथ वगैरह पूरे बच्चे हैं। ये देखें ये सारियां फीमेल है, मेल भी है क्या बिच? ले लिया ले ले सारा कुछ ही है माशाल्लाह से। वो बीच में एक मेल खड़ा है, एक हाँ एक ये मेल खड़ा है, एक ये मेल खड़ा है, एक ये मेल खड़ा है। डिवर्मिंग की जरूरत है, थोड़े से ना पेड़ बड़े हुए हैं। 2 मेल वो उधर खड़े, बाकी फीमेल है। ठीक है ए फीमेल है माशाल्लाह। ये फीमेल है माशाल्लाह से। कानों की लेंथ देखें आप, ठीक है। ये देखें माशाल्लाह से बड़ी खूबसूरत पट है। एक ये मेल आ गया। अच्छा अच्छा माशाल्लाह से अच्छे पट हैं, अच्छे ले लें। कानों की लेंथ वगैरह चौड़ाइयाँ वगैरह चेक करें, बड़े खूबसूरत बच्चे हैं। चलें, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को दबाइएगा ताकि लेटेस्ट वीडियो पहुँचे आप तक सबसे पहुँचे। तो मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान।